धन्यवाद भाई हरियाणा राजस्थान के उन भैया का जो आज पंजाब की गेल खड़े हुए। और जिगरा तो देखो भाई पंजाब का, जो उनकी हेल्प करने के लिए जा रहे ना अपने भाई, उनते वे चाय पूछ रहे, पानी पूछ रहे। और इतना ही नहीं, अगर उनते उनका कोई हाल पूछा ना तो वे एक ही बात कह रहे, चढ़ती कला। यो आ भाई पंजाब। और जो भाई उनकी हेल्प नहीं कर सकते वे उन्हें खालिस्तानी कहना छोड़ दो, आतंकवादी कहना छोड़ दो। यो भी एक सेवैया। नीयत क्यों माड़ी करनी जद खाना अपने पाका दा।